जर्नलिस्ट होते हैं उनके पास में क्रिटिकल व्यू पॉइंट होता है, पर यूनिवर्सली क्वाइट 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 क्वाइट। आपको कैसे लग रहा है मेरे हीरो आज के फिल्म में? फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर वेरी थ्रिल्ड विद द रिस्पांस ऑफ द ट्रेलर। वो ट्रेलर का रिस्पांस जो है वो उसकी एक वाइब होती है जो पता लग जाती है, और उसकी वाइब की जो सच्ची टेस्ट जो होता है वो मीडिया से होता है। मीडिया वाले बड़े, वरना आप बोलते नहीं कि सवाल शुरू करने से पहले कि ट्रेलर बहुत अच्छा था, बोलते सीधा सवाल शुरू करते। मैंने तो एक दो लोगों से पूछा भी कि आप तो सबको बोलते हैं कैसे लगा, तो उन्होंने कहा नहीं हमको अच्छा लगा, विच इज़ ए ग्रेट साइन, बिकॉज उनकी आदत है रोज़ नए नए ट्रेलर देखने की। तो जो हम कम्युनिकेट करना चाहते थे कि अलग किस्म की एडवेंचर फिल्म है, स्लाइस ऑफ लाइफ फिल्म है, वो हम उसमें कामयाब हुए। तो ये तो ट्रेलर है, अभी जब फिल्म आएगी तो फिर तो बहुत अच्छी लगेगी। मैं और नीना डिस्कस कर रहे थे कुछ सीन्स जो नीना ने अभी पूरी नहीं देखी है, मैंने देख ली है और मेरे घर वालों ने भी देख ली है, नीना जी के हस्बैंड ने भी देख ली है। उनकी तरफ से मुझे लगता है सबसे बेस्ट कॉम्प्लीमेंट उनका बेस्ट आया। एक तो वो निकलने वाले थे बिकॉज हमारे ट्रायल स्क्रीनिंग में थोड़ा टाइम लग गया टेक्निकल वजह से, तो उन्होंने कहा मेरे को कि मैं जा रहा हूँ यार, मेरे को कहीं जाना था हमें। हाँ। तो मैंने कहा थोड़ी देर देख लो फिर उसके बाद चले जाना। थोड़ी देर क्या, वो पूरी पिक्चर देख के गए और बोले मुझे फोन आया कि मैं देख लूँ, मेरे को बड़ी अच्छी लग रही है। हाँ, और फिर एंड में बोले कि इसमें तो कोई गलती है ही नहीं। फिर नीना ने कहा कि हर चीज में गलती निकालते हैं ये। तो आई थिंक दैट्स अ बिग थिंग। एंड मेरी मदर ने भी बड़ा अच्छा रिएक्शन दिया। उन्होंने 11:30 बजे रात को मुझे फोन किया पिक्चर देखने के बाद। उन्होंने कहा तू ये कैसे करता है? मैंने कहा क्या कैसे करता हूँ? दैट इज द बिगेस्ट कॉम्प्लीमेंट। कि जो ऑडियंस नॉर्मली जर्नलिस्ट होते हैं उनके पास में क्रिटिकल व्यू पॉइंट होता है, पर यूनिवर्सली सबने लिखा है कि इट्स सच अ ब्यूटीफुल मोमेंट ऑफ अनुपम जी ट्राइंग टू रेस्क्यू अ वुमन हु हैज बीन इन अ हाउस फॉर 8 इयर्स। ये मैंने सब जगह देखा, ये हमने नहीं दिया था। तो कैसे सोचा नहीं था ये। तो कैसे लग रहा है कि लोगों के दिल तक आपकी ट्रेलर ही छू गई? हाँ, और मुझे एक, मैं अभी जैसे कमेंट्स आते हैं ना तो आदमी सोचने लगता है कुछ और सोचने लगता है कि अरे मैंने तो ऐसा सोचा नहीं था पिक्चर करते वक्त। तो लोगों को जो दिखता है, क्योंकि हम तो उसमें घुसे होते हैं ना रोल में। तो अभी जब ये आज इंटरव्यू जो दे रही थी तो मुझे एक और चीज़ रियलाइज़ हुई कि अगर ये समझो, आप ये समझ के चलो कि स्टोरी है कि कैसे शिव शास्त्री एल्सा को प्रॉमिस करता है कि तेरे को मैं इंडिया छोड़ कर का टिकट का बिठा के आऊँगा। तो उस हम ये कह रहे हैं कि उसके बीच में जो स्टोरी है वो उसमें बड़ा मज़ा आता है, ये होता है वो होता है। लेकिन आई वाज जस्ट थिंकिंग कहीं भी कैरिकेचरिश नहीं है, क्योंकि ऐसा सब्जेक्ट जब होता है कि एक शिव शास्त्री जो इतना वो है और बड़ा वो है और उन्होंने नाइट सूट पहना है और मैं अपनी धोती वो पहन के, तो कैरिकेचरिश होने की बहुत संभावना होती है जो इसमें नहीं हुई, थैंक्स टू यू, बिकॉज इट्स सो रियल। हमारे छोटे छोटे नुआंसेस कितने रियल है। इनको प्रोस्टेट की प्रॉब्लम में इनको बार बार सुसु जाना पड़ता है, यू नो। so many people will identify। मैं आपको बता रहा था कि लास्ट सीन में जो इतने खूबसूरत मोमेंट अर्जुन ने बहुत ही सेंसिटिविटी से इसे डायरेक्ट किया, लिखा है। It was easy for us to get into it, and also I must say that he's a very large-hearted director who incorporates the suggestions of the actors. वो एक कॉन्फिडेंट डायरेक्टर की सबसे बड़ी निशानी ये है कि वो अपने एक्टर्स की सजेशन सुनता है और अगर उनको अच्छी लगती है तो उनको इनकॉर्पोरेट करता है। थैंक यू। नहीं सच बात है, बहुत है। अनुपम जी, आपने शिव शास्त्री बलबाव के कैरेक्टर में क्या एडिशंस किए अपने तरफ से एज एन एक्टर? मैंने बाल लगाए नहीं, आई थिंक बहुत सारी, क्या है कि जब ऐसी कास्ट हो जिसमें सबको एक्टिंग तकरीबन आती है तो आपको इम्प्रोवाइज करने में मज़ा आता है। हर सीन में लगता है कि इसमें थोड़ा सा नीना के कान में फुसफुसा दो कि ऐसे भी हो सकता है, या नीना मुझे बोल दे कि इसमें ऐसे ट्राई कर सकते हैं। जैसे वो जो सीन है जिसमें वो बाइकर्स आते हैं हमको धमकाने के लिए, हम एक गांव में फंस जाते हैं, अमेरिकन गांव में। अमेरिका के लिए गांव इस्तेमाल करना बड़ा अजीब है, मगर अमेरिका में बहुत सारे गांव हैं। So that's another important thing because generally whenever Hindi films go,
it's always set in city. The only film which is actually set in a gaon in America. Yes. You see, like it's just like India. Yeah. I say people are. It's the same issue. You know, people are unemployed. People are looking for jobs. मेंटालिटी वैसी है। Yeah. तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हमने इम्प्रोवाइज की। जो हमारे मोटर बाइकर्स थे वो एक्टर्स नहीं थे, मगर अच्छी एक्टिंग की है उन्होंने। हाँ, बहुत अच्छी एक्टिंग की है। एक को मेरा क्या, एक को अच्छा गन पॉइंट कर हाँ, एक को ना एक को मोटे मोटे सब तगड़े सारे, हाँ, तो एक्टिंग करनी थी। फिर बाइक पे तो ठीक था, तो एक्टिंग करनी थी और उसको गन लेके मुझे ऐसा करना था, गन लेके मुझे धमकाना था। वो इतना डरा हुआ था कि कैसे मेरे को गन ले। हमने एटलीस्ट 20 शॉट लिया उसका। हाँ, वो ऐसा करके ना ऐसे कर ही नहीं पाता था। फिर इन्होंने उसको समझाया, मैंने कहा डोंट वरी, आई एम ओके, यू कैन टच इट हियर, यू कैन टच इट हियर। बट उसमें दो जज्बात हैं। हाँ। एक तो ये आपने जो बोला, दूसरा ये उनको सू होने की बड़ा डर रहता है कि कहीं उनसे गलती से ज्यादा जोर से दब जाए और आप कहते हैं ये इतनी जोर से तुमने मुझे दबा दिया, आई एम सूइंग यू। तो वो उसमें आई डोंट थिंक ओनली दैट, बट दे वर वेरी स्वीट। जितने भी हमने सीन्स किए उनके साथ। फिर हमारा जो वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट कैरेक्टर्स जो सेट पे जब होता था तो और किसी पे ध्यान नहीं जाता, दैट वाज द स्मॉल डॉगी। ही वाज द बिगेस्ट सुपरस्टार। मैं उसको क्या बुलाती थी? आई कुडंट से कैस्पर ना। नहीं, हाँ, कैप्सूल, मैं तो कैप्सूल बोलता था। आप कैस्पर नहीं, आप तो कैस्पर बुलाते थे। तो आई थिंक दिस फिल्म हैज एलिमेंट फॉर एवरीबडी। द एल्डर जनरेशन विल रिलेट विद अस, द यंगर, जो बीच की जनरेशन है, जो मेरे बच्चे हैं, जो जिसमें ये अपना जुगल हंसराज है, वो ना इधर के हैं, तो सेकंड वो ना उधर के हैं, और तीसरी जनरेशन के जो हमारे पोते, मेरे पोते ने हुक्म किया, वो बिल्कुल अमेरिकन है। सो इट्स ए कॉन्फ्लिक्ट अबाउट दैट। बट आज जो हमने बात करते करते रियलाइज़ किया कि इवन दो मैं इसको भगा के ले जा रहा हूँ एयरपोर्ट और इनका पासपोर्ट चोरी हो गया है, वो सिर्फ पैनिक सिचुएशन नहीं है थ्रू आउट, अब क्या होगा। इट इज़ ऑल्सो दे गो टू bowling alley, they go to hot air balloons में भी जाते हैं, they live their life and they are waiting for the things to उसमें जितना टाइम लगना है, अब ये तो है नहीं कि उस टाइम के हमें काम भी करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं है, तो कोई हमें मुफ्त में तो नहीं रहना खाना देगा, तो हम काम भी कर रहे हैं और काम के बीच में चलो ये मस्ती हो रही है तो हम भी चले गए। इट्स अ वेरी हैप्पी थिंग कि अब और क्या करोगे, बैठ के रोते रहोगे या दारू पीते रहोगे ना, यू नो। कल उसने वो एंकर ने बड़ा अच्छा बोला, फिल्म में ब्यूटी भी है, ब्रेन्स भी हैं, ब्रॉन्ज भी हैं और एंटरटेनमेंट भी है। नरगिस एंड शारिब ने भी बहुत अच्छा काम किया, एंड वी मस्ट आल्सो से आवर प्रोड्यूसर्स हैव डन ए फिनोमिनल जॉब टू प्रोड्यूस दिस फिल्म, बिकॉज क्या कि इतनी बड़ी फिल्म नहीं है ये, एंड टू प्रोवाइड अस विद एवरी फैसिलिटी। हमारा जो यूनिट था वो छोटा था, मगर उन्होंने जो आई थिंक अर्जुन ने मांगा एज ए डायरेक्टर, हमारे प्रोड्यूसर मिस्टर किशोर वैरियत ने, हमारे एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर अनीता आशुतोष वाजपेयी साहब ने, हमारे प्रेजेंटर मिस्टर राठी ने इस तरह से इतना आयाम स्थापित किया है। ये पूरी टीम वर्क एक जीता जागता उदाहरण है। और खाना जो हमको लोगों के घरों में, न्यू जर्सी में, जो हर गांव में भी, दूर गांव में भी एक इंडियन फैमिली होती थी, एंड अपने घर से खाना लेकर आते थे, पकवान लेकर आते थे, लस्सी लेकर आते थे। बहुत इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस। और अगर आपने फिल्म की शूटिंग में ग्रेट एक्सपीरियंस किया है तो वो फिल्म में भी नजर आता है। हमेशा। When you are taking back home something from Shiv Shastri Balboa, what is it that you are taking back, sir? That it's okay to fall down as long as you get up. What about you, ma'am? कितनी भी मुश्किल हो, हल हो जाएंगी, होप रखो। What about you? Exactly, I think I echo the feeling same. It's the hero within, the Rocky Balboa inside you. Everybody has a hero, and you sometimes see it is somewhere else, but actually the hero is within you. So it's a quest of finding your hero, which is inside you. And its life is not only slice of life; it can also be spice of life. Yes. Sir, could you please request everyone to watch the film on February 10th in the cinema? जी, बहुत आपसे इल्तिजा है, गुजारिश है, हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि आप 10 फरवरी को हमारी फिल्म शिव शास्त्री बेलबोआ रिलीज़ हो रही है, जो अर्जुन जी ने डायरेक्ट की है, और हमने और इन्होंने, और जो आप इस समय यहाँ नहीं है उनमें उसमें काम किया। आप ज़रूर देखिए, आपको अच्छी लगेगी। आप परिवार के साथ देखो ना, हाँ, पूरी फैमिली के साथ देख सकते हैं। और OTT का वेट मत करो। हाँ, February 10th.
फरवरी 10 को थिएटर्स में है, इंडिया में सब जगह ना। Yes. थैंक यू, देख के मुझे कमेंट्स बताना इंस्टाग्राम में कैसी लगी, ये बहुत जरूरी है। हाँ, बहुत जरूरी। थैंक यू। Thank you. थैंक यू वेरी मच।